હોળી દુર્ઘટનાને લઈ વાલી મંડળ દ્વારા પોલીસ કમિશનરને આવેદન પત્ર આપ્યું હતું તેમજ કેટલીક માંગો સંદર્ભે રજૂઆત કરી હતી વડોદરામાં બનેલ હોળી દુર્ઘટના બાદ વડોદરા વાલી મંડળ દ્વારા પોલીસ કમિશનર કચેરી ખાતે આવેદન પત્ર આપી માંગણી કરી હતી કે જે પણ આરોપી છે તેમાં પ્રોજેક્ટના પાર્ટનર જે દિવસે ફરજ બજાવતા હતા તે મેનેજર ઉપર સ્કૂલના ટ્રસ્ટી પ્રિન્સિપલ અને મ્યુનિસિપલ કમિશનર પર કેમ કે બે હજાર વીસ એકવીસમાં જાગૃત નાગરિક સંસ્થા દ્વારા લખીને આપેલ કે આ તળાવમાં દુર્ઘટના ઘટનાની સંભાવના છે તો સુરક્ષાના પગલાં લેવાય છતાં સુરક્ષાભક્ત પગલાં ન લેવાતા આ દુર્ઘટના ઘટી છે જેથી આમાં કમિશનરને પણ દોષિત ઠરાવ્યા છે

अभी जहाँ तक हमारी माइटी है हम लोग ने मांग नहीं किया कि जो भी आरोपी इसके अंदर जो भी शामिल हैं जो गुनेगार हैं खुलेआम दिखते हैं तो हमने मांग नहीं किया कोटिया प्रोजेक्ट्स के पार्टनर्स या हाल में जो पार्टनर्स हैं वो और मैनेजर्स जो उस दिन फर्ज बजाते थे उस मैनेजर्स के ऊपर स्कूल के ट्रस्टियोज़ के ऊपर स्कूल प्रिंसिपल के ऊपर और म्युनसिपल कमिश्नर को ऊपर म्युंसिपल कमिश्नर के ऊपर इसके लिए क्योंकि आपको भी पता है 2020-2021 में जागृत नागरिक एक संस्था है उन्होंने लिख के दिया था कि इस लेक के अंदर दुर्घटना घटने की संभावना है तो प्रिकॉशनरी मेसर लेना चाहिए 2020 गया 2021 गया और 2024 में प्रिकॉशनरी मेसर ना लेने की वजह से जब पंद्रह जन को अपना जान घुमाना पड़ा उसमें जितना ही ये दोनों गुनागार है उतना ही कमिश्नर भी गुनागार है ऐसा मैं मानता हूँ क्योंकि तो उचित कार्रवाई करके वहाँ पे सेफ्टी इन्श्योर करना म्यूनसिपल कमिश्नर का भी फर्ज में आता है तो हमारा ये माननी है कि इसमें से कोई भी आरोपी ना छूटे हमने इसमें दाखिला दिखाया सक्सशिला जो सूरत में घटना घटी जिसमें आग की घटना घटी यहाँ पर पानी की घटना घटी बार बार ऐसा घटना जब गुजरात में हो रहा है तो आगे जिम्मेदार लोग अपनी जिम्मेदारी से हट के अपनी जिम्मेदारी ना दिबाने के वजह से जान घुमाने पड़ते हैं उसके खिलाफ जब तक कार्रवाई कड़क कार्रवाई उच्च अधिकारी एक मैनेजर को अरेस्ट किया कोई स्टाफ को अरेस्ट किया इससे कोई कार्रवाई नहीं होती है उनका मेन जो ओनर्स होते हैं उनका मालिक होते हैं उनके खिलाफ कितना भी पैसा का ताकत पॉलिटिकल ताकत देरावता हो उनके खिलाफ जब तक कार्रवाई नहीं करोगे तब तक इस सिलसिला बार बार गुजरात के अंदर वडोदरा के अंदर घटते रहेंगे इसको रोकना ना हमारे जान नैतिक आपकी मेरी और हर एक नागरिक का नैतिक जिम्मेदारी है इसका बागरूप हम लोग पुलिस कमिश्नर को एक निवेदन दे रहे कंप्लेन के रूप में और इसका कड़क इनका कड़क पालन इनका उधर ऊपर नहीं करने आएगा तो हमारा पास कोर्ट का दरवाजा खुला है समाचारों सतत अपडेट लोकमत न्यूज ने यूट्यूब पर सब्सक्राइब करो बेल आईकॉन दबाव रहो फेसबुक इंस्टाग्राम और ट्विटर पर